तेग बहादुर जी पिता जी की सेवा विच, संतां दी सेवा विच, पकाला विच रुझाए रहे। वो गुरुआं दियां ज्ञान भरियां गल्लां सुणांदे रहे अते सालां बाद बकाला विच ही सारी मानवता दे कल्याण लई श्री गुरु तेग बहादुर जी ने अपना अलौकिक प्रकाश लोकां नूं अर्पण कीता। उन्हां दे ज्ञान धर्म दे स्नेह नूं, दया दे सार नूं सब तक पहुंचाने लई वो यात्रा करते रहे। उत्तरी इलाकों तो पूरब वल भारत देश विच शांति दा खेस गया। एक दमनकारी बादशाह पसंद नहीं आया। जिसमें सहनशीलता, प्रभुसत्ता ਅਤੇ ਧਾਰਮਿਕ ਸੁਤੰਤਰਤਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਉਸ ਦਾ ਦੁਰਾਚਾਰ ਵਾਲਾ ਫਰਮਾਨ ਸੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸਲਾਮ ਕਬੂਲ ਕਰਨਾ, ਜੋ ਨਾ ਮੰਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਮੌਤ ਦੇ ਘਾਟ ਉਤਾਰੋ। ਮਾਨਵੀ ਫਰਮਾਨ ਨਾਲ ਚਾਰੇ ਪਾਸੇ ਦਹਿਸ਼ਤ ਸੀ। ਮਦਦ ਲਈ ਚੀਖ-ਪੁਕਾਰ ਮਚੀ ਸੀ। औरंगजेब का एक धार्मिक अत्याचार कश्मीर दियां घाटियां तक पहुंचे। कश्मीरी पंडितां नूं परेशान किया गया, धर्म बदलण लई मजबूर किया गया। जीवन की रक्षा अते आस्था नूं सुरक्षित करन लई कश्मीरी पंडित श्री गुरु तेग बहादुर जी के दरबार आनंदपुर पुजे। उन्होंने गुरु जी अगे गुहार लगाई, धर्म की रक्षा लई। इस बेनती नूं गुरु जी ने प्रवान किया, बल्कि धर्म की रक्षा की जिम्मेवारी नूं खुशी खुशी स्वीकार किया। वो जानते सन कि इसका नतीजा की औरंगजेब इसमें बर्दाश्त ना कर सके। उसने गुरु जी को गिरफ्तार करने का हुक्म दिया। श्री गुरु तेग बहादुर जी की दरबार में सारे दमनकारी कम होते, पर उन्होंने फैसला से तेग नहीं, त्याग, धर्म की रक्षा लई तलवार नहीं, सच की लोड़ है।